हेलो फ्रेंड्स, जागृति वेज फूड में आपका स्वागत है और मैं हूं जागृति भट्ट। आज हम विंटर स्पेशल ड्रिंक बनाएंगे। झटपट बन जाता है और गले में कफ वगैरह जम जाता है तो उसमें आरामदायक है। वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाजू में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे 1 चम्मच अजवाइन ली है। 8 से 10 मैंने काला मरी लिया है और यहाँ पे मैंने लिए हैं हल्दी पाउडर 1 छोटी चम्मच। तुलसी के पत्ते लिए हैं 8 से 10 मैंने लिए हैं मिंट लीव्स, पुदीने के पत्ते, 2 इलायची, 3 से 4 लौंग और 1 दालचीनी, तज स्टिक। और यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, इसे हम ग्रेट करके डालेंगे, और लेमन जूस, प्योर घी और पानी। और यहाँ पे नमक लिया है 1 छोटी चम्मच। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। ऑलरेडी गैस पर मैंने एक भगोना रख दिया है, उसमें हम 2 बड़े गिलास जितना पानी डालेंगे। क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये 2 बड़े गिलास मैंने पानी डाला है, उसमें से छोटे 3 गिलास का सर्विंग होगा। तो सारे इंग्रेडिएंट्स जो हमने लिए हैं एक एक करके डाल देंगे। तुलसी पत्ते डाल दिए, पुदीना और इलायची डाल दी। अच्छे से पानी उबलना शुरू हो तभी इंग्रेडिएंट्स डालें जल्दी से। और यहाँ पे तज स्टिक डाल दिया मैंने, अजवाइन और काला मरी डाल दिया। आप चाहे तो अजवाइन और काला मरी को थोड़ा क्रश करके डाल सकते हैं। नमक डाल दिया और घी डाल दिया। अभी हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नींबू का रस मैंने डाला है 1 छोटी चम्मच। और अदरक को अभी ग्रेट कर लेंगे हम। तो देखो, ये अच्छे से सारे मसाले हमने इसमें मिला दिए। अभी इसे ढककर 5 से 10 मिनट तक, थोड़ा सा पानी हमारा आधे से थोड़ा कम रह जाए तब तक इसको उबालेंगे। तो देखो, अच्छे से ये उबल चुका है। एकदम लो फ्लेम पर हमने अच्छे से उबाला है इसको, ताकि सारे मसाले और जो भी हमने डाला है उसका अच्छे से भी इसमें फ्लेवर आ जाए। अभी इसको गरम गरम ही हम छान लेंगे। और गरम गरम ही हम सर्विंग ग्लास में सर्व करेंगे। बहुत ही फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स, एक बार बना के ज़रूर पिए और अपने अनुभव हमारे साथ जागृति वेज फूड पर ज़रूर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको हमारी ये ड्रिंक की रेसिपी। अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।